अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, दबाएं बेल आइकन और देखें वीडियो सबसे पहले। खांसी एक सामान्य रोग है। यदि खांसी लगातार हो तो कष्टप्रद है। बाजार में मिलने वाली खांसी की दवाइयां आपको उनींदा बना सकती हैं। खांसी के निदान के लिए कुछ घरेलू उपाय बता रहे हैं, इनसे आप लाभ उठा सकते हैं। खांसी कभी भी हो सकती है। खांसी, सर्दी, सिर दर्द, जुकाम आदि ऐसे रोग होते हैं जिसकी चिकित्सा के लिए हम चिकित्सक के पास जाने से बचते हैं। खांसी किसी भी कारण से हो सकती है। खांसी हो तो कोई काम शांति के साथ नहीं कर सकते हैं। प्रायः खांसी बदलते मौसम, ठंडा गर्म खा या पी लेने के कारण, धूल या किसी अन्य वस्तु से एलर्जी के कारण हो सकती है। सूखी खांसी अधिक कष्टप्रद होती है। खांसी से बचने के लिए कुछ घरेलू निदान बता रहे हैं जो आपके लिए उपयोगी हैं। ये इस प्रकार हैं। 1. काली मिर्च, गाय का दूध व 15 ग्राम तक देसी घी को एक कटोरी में हल्की आंच पर गर्म करें और जब काली मिर्च गर्म हो जाए तो उसमें 15 ग्राम पिसी मिश्री मिला दें। उसमें काली मिर्च निकालकर खा लें। इस प्रयोग को 3 दिन तक लेने से खांसी में आराम आ जाता है। 2. 5 तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 ग्राम चोकर, 6 ग्राम मुलेठी, 3 ग्राम बनफसा के फूल 200 ml पानी में डालकर उबाल लीजिए। जब पानी आधा हो जाए तो उसे छान लीजिए। बाद में रात को गर्म करके बतासे मिलाकर पी लीजिए। 3 दिन इसका सेवन करने से खांसी में आराम आ जाता है। 3. 1 ग्राम सेंधा नमक 125 ml पानी में आधा होने तक उबालिए। सुबह और शाम इस पानी को 3 दिन तक पीने से खांसी में आराम आ जाता है। 4. शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर खाने से खांसी में आराम आ जाता है। तुलसी, अदरक एवं काली मिर्च की चाय पीने से भी खांसी में आराम आ जाता है। सौंठ को दूध में उबालकर सुबह व शाम पीने से खांसी में आराम आ जाता है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से खांसी में आराम आ जाता है। खांसी 1 सप्ताह से अधिक समय तक रहे तो अपने चिकित्सक से तुरंत सलाह लेनी चाहिए। सूखी खांसी अधिक कष्टप्रद होती है क्योंकि इसमें कफ नहीं बनता है। उपरोक्त दिए गए घरेलू उपाय करने पर खांसी में आराम आ जाता है। यदि इससे लाभ ना हो तो आप अपने चिकित्सक से भी सलाह ले सकते हैं। यदि लाभ होता है तो इस ज्ञान को दूसरों को बताना ना भूलें। आपके बताने पर दूसरे को लाभ होगा तो दुआएं देंगे। अगले सप्ताह तक अलविदा। जय हिंद दोस्तों।